दौलत, खूबसूरती और इज्जत, इन तीनों पर कभी घमंड मत करना, क्योंकि दौलत एक झटके में, खूबसूरती एक बीमारी में और इज्जत एक गलती से खत्म हो जाती है। दौलत, खूबसूरती और इज्जत, इन तीनों पर कभी घमंड मत करना, क्योंकि दौलत एक झटके में, खूबसूरती एक बीमारी में और इज्जत एक गलती से खत्म हो जाती है। दौलत, खूबसूरती और इज्जत, इन तीनों पर कभी घमंड मत करना, क्योंकि दौलत एक झटके में,